हेलो दोस्तों, नमस्ते प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? आशा कर रही हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे। दोस्तों, आप सबके बीच मैं एक नाच गीत लेकर आई हूँ। आप लोग सुनना अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कैसी हमारी नाच गीत आप सबको लगी। जेवना न जे मैं हरैया बना जरी गया, हरैया बना जरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया। सोने की थाली में जेवना परोसे हो, सोने की थाली में जेवना परोसे, जेवना न जेवै हरैया बना जरी गया, हरैया बना जरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया। झझरे गेड़ुआ गंगा जल पानी, झझरे गेड़ुआ गंगा जल पानी, पानिया न घूटै हरैया बना जरी गया, हरैया बना जरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया। फूला हजारी के सेजा लगायो, फूला हजारी के सेजा लगायो, सेजा लगायो हो, सेजा लगायो। अरे सेजिया न सूतै हरैया बना जरी गया, अरे सेजिया न सूतै हरैया बना जरी गया, हरैया बना जरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया। अरे जेवना न जेवै हरैया बना जरी गया, हरैया बना जरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया, नान्हवै बलम परदेसवा निकरी गया। दोस्तों, आप सबको मेरी नाच गीत अच्छी लगी हो तो आप सब हमारे उत्तम उत्कर्ष चैनल को ढेर सारा प्यार और दुलार, अपना आशीर्वाद दें और हमारे चैनल को आगे बढ़ाएं। दोस्तों, आप सभी से देखिए, शाम है, शाम का समय है, मैं वीडियो बना रही हूँ। आप सभी से राम राम। देखिए कैसा मौसम है, ऐसा लग रहा है बहुत ही प्यारा, शाम का समय बहुत ही प्यारा मौसम लग रहा है। तो बाय।